तो यो व्हाट्सअप गाइस, आज के ब्लॉग में हम आए हैं दाढ़ी तमंग फास्ट फूड। यहाँ पे हम यहाँ के स्पेशल सिड्डू खाने। ये आंटियाँ हैं हमारे साथ। तो आंटी, कब से दुकान खोली आपने? मेरे 2 साल हो गए यहाँ पे सिड्डू की शॉप करते हुए। 2 साल हो गए। ओके, तो आपको क्या मतलब सोचा ये खोलने का? अभी सोचा कि थोड़ा बहुत खोल के थोड़ा बहुत काम चल पड़ेगा, थोड़ा आगे चल के क्या पता काम और अच्छा चले। अच्छा इसी बारे में सोचा खोल लिया। ठीक है आंटी, सिड्डू कर दो। कितने सिड्डू? 2 सिड्डू कर दो। और आंटी, क्या क्या डालते हो आप सिड्डू में? इसमें ड्राई फ्रूट वगैरह पड़ता है। ड्राई फ्रूट में क्या क्या डलता है? ड्राई फ्रूट का पेस्ट वगैरह बनाना पड़ता है। अच्छा, आटे का बनता है सिड्डू। आटे का बनता है। हेल्दी होता है? अच्छा अच्छा, नुकसान नहीं करता। नुकसान नहीं करता। नॉर्मल बंदा नॉर्मल खा सकते हैं, कोई भी बीमार हो कुछ भी हो खा सकते हैं इसको। खा सकते हैं। ऐसे कोई नुकसान करने वाली कोई चीज़ नहीं। तो आंटी, आपके मोमो जो हैं ये मैदे के आटे के हैं? मोमो भी आटे, मोमो भी आटे का है और ये सिड्डू भी आटे का ही है? दूध भी आटे। अच्छा, तो मोमो में क्या डालते हो आप? मोमो में भी पनीर डालते हैं, जैसे प्याज वगैरह हो गया, सब्जी हो गया। अच्छा, दोनों के रेट क्या है? सिड्डू का रेट क्या है सिड्डू का रेट है 60 रुपये, और मोमो का? मोमो का है 70 रुपये। 70 रुपये। ओके, और चाउमीन वगैरह भी रखी है आपने? चाउमीन वगैरह भी रखते हैं। हाफ प्लेट 40 के, फुल प्लेट 70 के। अच्छा, तो आपकी एक दुकान है, ये दुकान और भी है कहीं? एक दुकान है कचहरी में। कचहरी में एक दुकान और है आपकी? और ये ऊपर आप देसी घी डाला है ये? हाँ जी, देसी घी। देसी घी है, ओके। पतंजलि का देसी घी। तो कितने साल, 2 साल से काम कर रहे हो इंडिया यहाँ पे? हाँ जी, यहाँ पे 2 साल से सिड्डू लगा रहे हैं, बाकी तो मेरा तो 18-19 साल हो गया है मोमो का। अच्छा, सिड्डू 2 साल से लगा रहे हो और 18-19 साल मोमो को लगाते हुए हो गए आपको? हाँ जी। अच्छा, और घर कहाँ पे आंटी आपके? सर हमारा इधर ही है दाढ़ी। दाढ़ी के रहने वाले हो आप हैं? धर्मशाला दाढ़ी के?